दोस्तों बहुत बार महिलाएं ट्रेन में अकेले यात्रा करती हैं और बहुत सारे मनचले लड़के उन्हें छेड़ने की कोशिश करते हैं या बदतमीजी करने की कोशिश करते हैं। तो महिलाओं को हमेशा ये बात अपने दिमाग में रखना चाहिए कि रेलवे का एक हेल्पलाइन नंबर है जो कि सिर्फ महिलाओं के लिए ही जारी किया गया है, जो नंबर है 182। जब आप ऐसे कोई प्रॉब्लम में हो तो इस नंबर पे कॉल करके आपको सिर्फ अपना ट्रेन नंबर और बोगी नंबर बताना है। अगले स्टेशन पहुंचने से पहले ही आरपीएफ या पुलिस के जवान आप तक पहुंच जाएंगे। आप जैसे ही 182 डायल करेंगे तो आपको एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा कि आपकी शिकायत प्राप्त हुई है और समाधान की प्रक्रिया जारी है। तो दोस्तों ये जानकारी सबको होनी चाहिए कि जिससे किसी भी महिलाओं को कभी भी ऐसी परेशानी में उन्हें मदद मिल सके और ऐसी समस्या का उन्हें शिकार ना होना पड़े। तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, औरों तक पहुंचाएं जिससे कि उन्हें मदद मिल सके।